लो भाई करो लुक चेकआउट। वाह राम भाई सारे भाई ना स्वागत आप सभी का हमारी एक और नई वीडियो के अंदर। तो कैसे हो आप लोग? आई होप सभी अच्छे होंगे। धर्म भाई सर्व है ना, तो भाई आप सभी ने जो है भाई वीडियो देख ही ली होगी भाई। फ्रंट टायर जो भाई ट्रिपल कर रखे वो भी देख ली। उसके बाद अपना जो भाई पिछले टायर निकाल दिए थे वो भी आपने देख ली। तो भाई थोड़ा लेट हो रहा है इसलिए क्योंकि भाई मिस्त्री में भाई लाइट की प्रॉब्लम हो गई थी, पीछे से लाइट खराब हो गई थी। और भाई आज जो है मिस्त्री का फोन आया कि भाई हमने जो लाइट का काम वो खत्म कर लिया, फिनिश कर लिया, जल्दी से आ जाओ। और आज भाई इंस्टॉल करते हैं टायर। फाइनली भाई जो बैक वाला टायर है भाई वो भी इंस्टॉल हो जाएंगे और भाई सिस्टम हैंग हो जाएगा। ट्रैक्टर तो कर आवा नहीं, बाकी भाई मजा आ जाएगा पूरा। तो फिलहाल चलते हैं, भाई गाड़ी लेगा अपनी। और भाई ट्रैक्टर खड़ा करने की जगह भी भाई ऐसी देख रखी है, वहां पर खड़ा करना पड़ा भाई। 15-16 फुट का ट्रैक्टर है, 15-16 फीट ट्रैक्टर बहुत चौड़ा हो जाए, बहुत ज्यादा। रोड है भाई अकेला ही हुआ है, थोड़ा बहुत साइड में जंग बचा है, बहुत सेफ्टी देख कर चलाना पड़ा है, क्या पता किसी का लग नहीं जावा। तो चलते हैं बिना किसी देरी के, नट बोल्ट भी लेके जाने हैं। और भाई आज कोशिश पूरी ये रहेगी टायर फिट कर दे, आइड्रा से उठाने पड़ेंगे वह। तो बने रहो वीडियो में। बोलो गाड़ी भी ध्यान है इसका, कल मैंने लेके गया था ना भाई, तो इसका हो रही गाज कर लेगा, चलेगा मैंने नहाने के लिए चलेगी है। लो भाई उस दिन 3 नटों की भरकर ले गए थे भाई, सारे नट लग गए ट्रैक्टर में, इतने नट लग गए जिसकी कोई हद नहीं। और सारे ओरिजिनल लगवा दिए आप चूड़ी में भाई, क्योंकि आप चूड़ी में जो नट हो नहीं वो और हैवी हुआ है भाई। जितने भाई वो ट्रैक्टर वाले आप चूड़ी वाला नट यूज करा करो, जहाँ पर इसको मतलब कुछ प्लेट वगैरह वो इस साइड में आ जाए और आगे ये अपना चूड़ी इसमें टाइट हो जाए। यहाँ तक ये बहुत हैवी हुआ है, फुल चूड़ी में अपना पूरी चूड़ी कटे जिसकी, फिर वो इतनी टाइट नहीं रहती इसकी। लो भाई नट ही नट लग लिए, कहीं 1000 रुपये के नट लग गया। 10,000 रुपये तो कम से कम ये मान लो नट लग गया अपने इन स्पेसरों में। मोटा खर्चा, मोटा सिस्टम। कहीं 1000 के नट लग गए भाई, 1500 के ही भाई लग जाएंगे 1500। 10,000 के नट लग लिए, 10,000 प्लस से वैसा को फिर नट थोड़ी है, इतने मोटे नट है, क्या बात है। ये भी टूटेंगे तो भाई टूटेंगे, फिर कुछ नहीं इलाज है। ये पड़े भाई हमारे टायर अलग ही सारा सिस्टम पड़े हुए यार, सारा सौदा लगा बना है, सारा सौदा है भी यार। ये पड़े 700 नंबर। इतने ताऊ दे ऊपर देख रहे, मोटरसाइकिल नहीं चला रहा था वो देख रहे हो चीज क्या खड़ी है सामने, बम्बू काट खड़ा था वो। ताऊ ट्रैक्टर किसा लाग रहा, ट्रैक्टर किसा लाग रहा। अच्छा कुछ बढ़िया बनेगा, टायर भी बने पड़े तो देखो साना देखेंगे किसा बना गयो काम थोड़ा ना ना ये तो हंगा लाने का क्या। ये खड़ा भाई बम्बू काट पर आगे कब्जा ले दिया है, पांख और लानी रह गया इसका। टायर तो कर लगे वो उड़ाना और रह गया बस, यो आसमान में उड़ाना यू। हाइड्रा आ चुकी है भाई टायर उठाने खातर। और ये रही अपनी मिनी कूपर, इससे उठाएंगे भाई टायर हाइड्रा से। लो भाई अब हाइड्रा भी आ चुकी है। आप सभी सोच रहे हो भाई ट्रैक्टर में टायर डाल रहे हो, क्या कर रहे हो? हाइड्रा मंगा दी, हाइड्रा इसलिए मंगा दी भाई 700 नंबर टायर जो इसमें डल रहे थे यहाँ पड़े, ये भाई सब जवाब देगी, किसी पे नहीं उठे हैं। अब इसको हाइड्रा उठाओगी। हाँ मिस्त्री ना कह लिए भी पूरी फॉर्म बना होगा, ना फोन उठाना ना टेम पर काम करता, काम नहीं कुछ नहीं ना, दो काले वाले पूरी होना हुआ मिस्त्री में जा कर लेंगे काम वर्क ना करवा देना। राम राम जी आप कर अरे 2 दिन इसी मार दी नाइट में।
दूसरा टायर रेस करेंगे तुम्हें हुआ कल मिस करा चक दे वाला नहीं है इस पे मशीन ठीक है यार ये आन दे बस और करवा जाएगा ना वो तो आला तो तीन टायर धो लिया भाई खड़ा अब दूसरे की बारी है लामड़ा जो रेस्क्यू कर चल घुमा घुमा नीचे था अंगल नीचे था आ जा ना मिस्त्री यू मिस्त्री तेरा काम अंगल ना काम करता जा ठाले और ऊपर जा लो भाई बस आज लास्ट है काम का स्पेशल वेट दिए अपने जो काम प्रोजेक्ट का चले तेरा नहीं मिस्त्री तो से उड़ गए थोड़े बाल हो गए थे काम आए तो काम बंद तेरा काम तो दिन रात अलग चल रहा है रोज कुछ ना कुछ मतलब कोई रेल में डबल टायर कर तू अगले फिट करके भाई भी ना और फाइनल लुक दिखाते हैं आपसे थोड़ी बोगला वीडियो कम बनाऊंगा भाई पसीने देख लो कितने आ लिए गर्मी ज्यादा हो रही तो एडजस्ट कर लियो सब पैसा देखो भाई कितना बढ़िया बना रखा है 25 फोन करे हैं जब आप 2 दिन लाइट चली गई बीच में हॉल्ट रहा मिस्त्री दुकान में इसलिए काम नहीं हो पाया जल्दी उन्हें बताई मेरे बोले ऊपर लाएंगे लो भाई एक टायर हो लिया फिट और ये सपेसर भी कर दिया फिट अब दूसरा टायर को करने लग रहे लो भाई लास्ट मेरी लुक चेकआउट कर लो ट्रैक्टर की अपने बुलडोजर की भाई सिंगल टायर में अब आ गया है दूसरा टायर और अब भाई सिस्टम हैंग होने वाला है और लुक भी जो भाई चेंज होने वाली है आ की करता वीरे ओ तेरी स्मिथी प्लेट आजकल कोई मार्केट में दिख नहीं रहा यार हमें दिख रहे बस ठंडी हो गई मार्केट है ठंडी हो प्रधान अपना तो नहीं इतना प्यारा पब्लिक में और टाइम ट्रेंडिंग में रहा है ट्रैक्टर ले हुआ जब ट्रेंडिंग में मतलब कुछ भी करा ट्रेंडिंग में देखो वो नाम है जो नाम ब्रांड ट्रेंडिंग में रहा है टाइम अल्लाह भाई पता नहीं किसू का यार मारता हम कुछ भी कर ला क्यों टायर लिकड़ का बाद जा फलाना होगा डिकड़ा भाई मारे ट्रैक्टर लग रहा 10 टायर मारे 2 लिकड़ का बाद जा हरी मारे बतेरे टायर रह जाएंगे कुछ नहीं होता ठीक है था ना टेंशन ले ना सारे घर तरफ ये लग रहे ना सारी मेहनत लग रही मेहनत तुम्हारी लग रही और सारे काम हम कर रहे सारी की जल कर आँख हो रही यार कोई दिक्कत नहीं कि ये कर दिया वो कर दिया पर भाई थोड़ी बहुत मैं भी इंट दे दूं जो अपने चाहने वाले हैं बाकी अपने चाहने वाले तो भाई हाथ चढ़ा कर रखा सारी देखो भाई मैं सारा की नीम देखो जो से मनाओ इनके ऊपर मजा आ रहा है एक नंबर काम खाच कर रखो सामने भरी होते ही थारी वीडियो देखू मैं अपनी कम देखू थारी याद देखू मजा आवे इसी से डायलॉग मारा कहीं भाई तो मुकच चलो ए ले उठ गया हनु लाए ना करा चलो के चलावे नहीं
पंगा चलो कोई बात नहीं, हमें चलना रोड पे। पंगा बता देना, पहले पंगे का पंगे मान ले। लो भाई टायर डलने लग रहे यार, देख लो भाई 3 जने आप लग रहे हैं, 3-4 जने देख लो। मौसम जूस पे जूता बाज रहा कि मैं पीऊंगा और मैं पीऊंगा। चाचा ने गिलास पी लिया, अटकता का फिर ना करे बर्फ की डलेगी। 2 जग मनवा दिए। और यहाँ पे देखो भाई क्या सीन हो गया। ओए आंसू ने जूस पियाओ, पहले आंसू ने पियाओ, आंसू प्रधान तो पियाओ जूस। कड़ता तू खांड लेगा ना हिसाब का जूस बनवा रहे हैं अपने हिसाब का। मिठास ले ली आज तो भाई का कट्टा भी खाली करवा दिया, सही है भाई की बोनी सी हो जाएगी ना भाई। इन भैया पीना चाहिए, जो दुकान करके बैठे नहीं तो तेरे भी क्या यार, इन भर के भैया का थोड़ा मोटा होना चाहिए। से हो गया आज सारा और बिकवा दिया तेरा जूस। ये देखो को ठारे भाई अपने गिन लिए ठेका मेरा लगता नहीं भाई 2 गना। लो भाई चल रहा सिस्टम मने की बात मिस्त्री बुलाऊंगा ना। उल्टा कमाइए बड़ा आंसू। हाँ बस अरे तू कह क्या बन रहा, तू खांड माजे गला लड़ी ले बैठा, काम छेड़ दिया गया। कमीशन है देना, कमीशन है गए गिलास भी आ थड़ी मरी मेरी इसमें। दादा जूस पी ले जा। गाजरा पूछ रहा, गाजरा भी हुआ का शक्तिमान ओ रुकिए गलत कौन है, उल्टा जा बोलो फिर। हाँ दादा तेरी दादा जूस मिली यार, फिर नहीं पीना तू। कमर लग रही धरती में तो जग भर दिया भाई छोरे ने। एक कर ले तो बैठ लिया दादा देख भाई इन खेल दिखाने वाले बबू ने बिठा कर पीछे। क्या कर रहा था, ठानी नहीं आ रही चल। कहा था मैं कमर लगेगी दादा। तो नहीं ओ भाई बंद कर ले। कही थी मैंने कही थी मैं लागेगी कमर। मिस्त्री की मोटरसाइकिल की हो रही सारी नहीं है। किसकी दे रही इसकी हरी भैया नहीं करा देनी भाई कुछ टूटा कुछ नहीं भाई इसका। बाकी पर मना कही थी मैं कमर लगा के जूस नहीं पींदा तू। ओए काम हो यार बेटे खेल दिखा रहा बंदरी का। लो भाई वो टाइम आ चुका है जो भाई हमारा ट्रैक्टर रेडी हो चुका है भाई। 10 टायरों वाला ट्रैक्टर न्यू होलैंड 3630 4x4 स्पेशल एडिशन। मिस्त्री बात सिस्टम हैंग कर दिया भाई, मिस्त्री मेहनत 10x10 और भाई हम भी साथ लग रहे 10x10 10x10 है यू 10x10 आगे क्या हो गए 6 भाई पीछे 4 है 6x4 नहीं हुआ भाई यू कुछ जो भी हो चल छोड़ो। इसने तो जो बात थी वो भूल दूंगा नहीं फिर मैं। अब भाई काफी टाइम बाद भाई जिस दिन का इंतजार था वो समय हुआ खत्म और लुक चेकआउट करो फिलहाल। बाकी भाई कल लुक चेकआउट करवाऊंगा। फिलहाल हो लिया भाई अंधेरा और इतनी अच्छी लुक नहीं चेकआउट हो पाएगी ना क्लैरिटी आऊगी। तो फिलहाल खड़ा करके ट्रैक्टर को कल सुबह मॉर्निंग में सूर्य किरण के साथ चेक करवाऊंगा लुक। तो मने रहो वीडियो। लो भाई करो लुक चेकआउट। वाह लो भाई अब कर लो रीस। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 टायर और लैंड। आज तो भाई गने जने रोटी भी अच्छी लगती है क्योंकि टायर इतने बड़े डल गए। फिलहाल भाई ज्यादा लुक चेकआउट कराते। लो भाई फिलहाल ट्रैक्टर को जो है गोदाम में खड़ा करता भाई रात होगी अब नहीं ले चलते क्योंकि भाई रिक्स है इस टाइम भाई रोड पर जो है भीड़ ज्यादा हो जाए और किसी का चोट ना लग जाए। भाई यहाँ पकड़ा कर देगा इसने जहाँ भाई चौकीदार भी और वहीं पकड़ा करना। सुबह भाई इसको लेकर जाऊंगे
सुबह ड्रोन से वीडियो शूट कर लेंगे, सुबह जल्दी ले जाएंगे 8 या 7 बजे। उस टाइम पर कोई होगा भी नहीं रोड पे, अपना ट्रैक्टर अपना घर के वहाँ पहुंच जाओ। कहीं भाई प्लॉट वगैरह में लगाना पड़ेगा, अपने प्लॉट में देख लेंगे। 14 फुट का गेट है, जो वहाँ आ गया तो जो 14 फुट का ये पूरा, बाकी देखते हैं क्या सीन होगा। तो फिलहाल बिना किसी देरी के हल्की फुल्की क्लिप ऐड कर देंगे या इसका काम चला लो, बाकी दिन में दिखाओगे और चलते हैं लेकर भाई। 8-10 दिन तो भाई इसको रोड पे आगे और पीछे चाहिए, जो साइड में बताऊंगे भाई, इधर आने दे इधर आने दे, चोट नहीं लग जाए और सेफ चलना है बिल्कुल। लो भाई कर लिया अपना बुलडोजर जो है स्टार्ट और चलते हैं लेके इसे, करते हैं फिर भाई खड़ा। लो भाई फाइनली आ गया अपना बुलडोजर रोड पे भी। ये देखो भाई पब्लिक, लो भाई लेके आ गए हैं अपने बुलडोजर को। ये तो सिर्फ इतने बड़े गेटों में ही खड़ा हो सकता है अब। क्या रिस्पॉन्स है भाई? उम्मीद था पार, बस कुछ मिल नहीं रहा बोलने के लिए, बस इस्तेमाल हो गया भाई। लोग देख रहे हैं भाई, ये भी डर लग रहा है भाई, रोड पर ट्रैक्टर निकाल रहे हैं नहीं लोग, अपना गाड़ी चला रहे, ट्रैक्टर चला रहे भाई। उनको मेरे को ये चाहिए भाई कि अपना ध्यान छोड़ के भाई ट्रैक्टर को देख रहे, कहीं एक्सीडेंट ना हो जाए भाई। कोई गाड़ी चला रहा है ऐसे महा यार आग गला खा ले, इसके चक्कर में कहीं एक्सीडेंट ना हो जाए, तो इस वजह से हमने रात को खड़ा कर दिया। सुबह मॉर्निंग में भाई रोड पे इतनी भीड़ नहीं मिलेगी, सुबह मॉर्निंग में घर पे लेके जाना पड़ा। घर पे मतलब जाता नहीं है, प्लॉट वगैरह में खड़ा करेंगे, सुबह मॉर्निंग में लेके जाओगे। बाकी रिस्पॉन्स नहीं पूछ ले भाई, केरा भाई फुल भाई एक लाइट चल रहा पूरे रोड पे तो देख रहा भाई वो तो कौन सा लग रहा है? मिस्त्री अब बता रहा है। भाई सिस्टम हैंग कर दिया, इधर सोची थी इसी लुक लेकर का होगी, घनी गजब लुक लेकर का आई है। मिस्त्री की मेहनत है, और भाई हमने बाकी सोचा, और हमने भाई अपना जब तक भाई जिसका ट्रैक्टर है मालिक नहीं सोचता भाई ये करना, मिस्त्री तक करता है। मिस्त्री भाई दिमाग लगाना पड़ा, ऐसा तो मिस्त्री भी नहीं होता कि भाई सीधा अपना मुंह उठाया। मिस्त्री ने दिमाग लगाया भाई अपना कि भाई कैसे टायर सीधे चल सकते हैं, मना था भाई मिस्त्री। टायर फिर ऐसे चला भाई, टायर भी सीधे चल रहे, बाकी कल रोड में दिखाओगे। मिस्त्री हमारा टॉप का है, परवीन मिस्त्री है यो। हाँ ये नो ही करता काम ना। ठीक है, कल मिलेंगे भाई मॉर्निंग में। बाय बाय।